हाय फ्रेंड्स, तो मैं आया हूँ रानी बाग के मॉल में और यहाँ आके अच्छा लगा। एकदम खाली है अभी तो। देखिए फ्रेंड्स, बच्चों की भी राइड्स वगैरह है, वो भी खाली। ठीक है। वेलकम गाइस, अगेन वंस अगेन आपका स्वागत है मेरे ब्लॉग में। मैं यहाँ और हम आए आज हम आए हैं एक अच्छे मॉल में आए हैं। बहुत अच्छा मॉल है। देखिए कितने आर्ट्स लगे हुए अच्छे अच्छे। हेलो फ्रेंड्स, आज हम आए हैं रानी बाग के मॉल में और देखिए क्या होता है? ये बताने की बात नहीं। और अभी हमने बहुत खाया है, इसलिए हम थोड़ा वॉक कर रहे हैं। ऊपर और मैं बैठा हूँ नीचे, मैं वेट कर रहा हूँ। देखते हैं लोग कब आएंगे। और अभी तो ये पूरे मॉल का मुआयना करने गए। क्या करूँ, मैं अभी बोर हो रहा हूँ। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, मैं बैठ के वेट कर रहा हूँ। देख रहा हूँ उनको, अभी तक तो आए नहीं है। तो लड़कियाँ सेल्फी ले रही हैं वहाँ पीछे, शायद आप देख पा रहे होंगे।
मम्मा पापा काम से गए थे और उन्हें नानी मिल गई अचानक से, तो वो चले गए मॉल। तो ये नानी ने दिलवा दिया हमें, और ये हमने भी दिलवा दिया। थैंक यू नानी मासी फॉर लवली ट्रीट। हमारे पास एक फ्रेंच फ्राइज है, बहुत टेस्टी है। पेप्सी, यहाँ पर मेरा बर्गर, ये दीदी ने पहले हमारा बर्गर है, टिश्यू एंड सॉस, और उधर एक और ये ऐसी पैकेजिंग में आया था बर्गर किंग। ओके, हमने बर्गर किंग से लिया है। और देखिए गाइस, ये पापा का बहुत पुराना टैब है, और ये पापा ने करवा लिया है। और देखो ये घूम रहा है, इट्स कॉल्ड लाइव वॉलपेपर। लाइव वॉलपेपर। टिल देन, डू लाइक, शेयर एंड कमेंट। बाय बाय। बाय।